अगर आप कोई कलरफुल प्लांट अपने घर पे लगाना चाहते हैं तो इसके लिए कोलियस बेस्ट प्लांट है। इसे आप कटिंग से बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं। 5 से 6 इंच की कटिंग लें, उसकी नीचे की पत्तियों को हटा दें और इसे नॉर्मल मिट्टी पे लगा दें। बस ध्यान ये देना है कि इसकी कटिंग में हमें बहुत ज़्यादा पानी नहीं देना है, नहीं तो कटिंग गल जाएगी। इसके साथ ही कोलियस को घना बनाने के लिए टाइम टाइम पे पिंचिंग करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जो पौधे की ऊपर के टिप होती है उसको इस तरीके से पिंच कर दीजिए, जिससे पौधा आपका बहुत ज़्यादा घना हो जाएगा।